कैल्शियम की कमी अगर शरीर को है तो 85 बीमारियां आएंगी। क्या क्या आ सकता है? हर तरह का दर्द आपको होगा, मांसपेशियों का दर्द, हड्डियों का दर्द, सब तरह का। हड्डियों के जितने रोग हैं वो सब कैल्शियम की कमी से आएंगे। रक्त के बहुत सारे रोग कैल्शियम की कमी से आते हैं। बहुत सारे कफ के रोग कैल्शियम की कमी से आते हैं। तो कैल्शियम कम नहीं होने देना चाहिए। अब इसके बारे में भागवत जी कहते हैं सबसे ज्यादा कैल्शियम आप जानते हैं दूध में है, फिर दूध के बाद दही, दही के बाद मट्ठा, मट्ठे के बाद मक्खन, मक्खन के बाद घी, इन सब में भरपूर कैल्शियम। फिर आपने खाया संतरा, मौसम्मी, नारंगी,